يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، آج اس رمضان کے مہینے کی تیسری تراویح تھی اور تیسرے پارے کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی. تیسرے پارے کی شروعات ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس ارشاد سے کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، کہ یہ رسول ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر فوقیت دی ہے، یعنی سارے رسولوں کے درجے ان کے مرتبے ایک نہیں ہیں، بلکہ ان میں سے بعض کو بعض پر فوقیت حاصل ہے، برتری حاصل ہے، بعض کا مقام بعض سے اونچا ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا بھی اسے کہ ان میں سے بعض ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، منہم من کلم اللہ، کہ بعض ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، ڈائریکٹ بات کی ہے، موسیٰ علیہ السلام جن کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کو ڈائریکٹ بات کرنے کا شرف حاصل ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی معراج کے موقع پر اپنے رب سے بات کی تھی. تو اس طرح سے سارے انبیاء کا درجہ برابر تو نہیں ہے، سارے رسولوں کا درجہ برابر تو نہیں ہے، جیسے سارے انسان ہیں سارے انسانوں کا درجہ برابر نہیں ہے. اتنے سارے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب برابر نہیں ہیں، ایک ہاتھ کی پانچوں انگلیاں یہ برابر نہیں ہیں، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات ذکر کی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا تفضلوا بین الانبیاء، کہ انبیاء کے درمیان اس طرح سے کہ فلاں نبی سے افضل ہے اس طرح سے باتیں کبھی مت کیا کرو. ہے ان میں سے بعض سے افضل ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سارے انبیاء کے سردار ہیں، سارے انبیاء کے امام ہیں، یہ عقیدہ ہے، لیکن پھر بھی ان کے درمیان کمپیئر کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. جیسے ابھی سب لوگ ہیں یہاں پر، سارے کے سارے انسان، سارے کے سارے مسلمان مومن، درجات سب کے الگ الگ ہوں گے، یہ عقیدہ ہے کہ سب ایک درجے کے نہیں ہیں، لیکن اگر میں دو میں سے کہوں کہ نہیں یہ ان سے افضل ہے نا، تو دوسرے آدمی کو بات بری لگتی ہے، اس کے جو ماننے والے ہوتے ہیں ان کو بری لگتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرما دیا، کہا کہ ایسا نہیں کرنا. ایک مرتبہ صحیح بخاری کی حدیث ہے،
कि एक मर्तबा एक सहाबी उनके सामने एक यहूदी ने ऐसे ही थोड़ी सी शियारत कर दी थी और कह दिया था ये कि वल्लजी नफ्सु मुहम्मद वल्लजी फद्दल मूसा अला मुहम्मद, यानी उस जात की कसम जिसने मूसा को मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फजीलत दी है। अब यहूदी था, उसका अकीदा था कि मूसा अलैहिस्सलाम सबसे अफजल है। तो ये जो मुसलमान सहाबी थे वहाँ पर उनको गुस्सा आ गया। ऐसे ही होता है जब कंपेयर करेंगे तो गुस्सा आता है सामने वाले को, गुस्सा आया। उन्होंने एक तमाचा रसीद कर दिया, कहा कि क्या बात कर रहे हो यहाँ पर, बल्कि ये कहो वल्लज़ी फ़ज़्ज़ल मुहम्मदन अला मूसा अलैहिस्सलाम कि कसम है उस ज़ात की जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मूसा पर फजीलत दी है। उसके बाद वो यहूदी उसको लेकर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होता है कि इन्होंने हमारे साथ ये ज्यादती कर दी है, ये मामला कर दिया। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना तो उसी मौके पर आपने ये बात कही थी कि अंबिया के दरमियान ऐसे कंपेयर मत करो, हम तो सारे नबी पर ईमान रखते हैं और सबके जो दरजात है उन दरजात पर ईमान रखते हैं। हमारा यही अकीदा है, किसी नबी के बारे में किसी रसूल के बारे में हम कोई गलत अकीदा नहीं रखते हैं। हाँ इतना है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल है, ये भी सही है कि आप सारे अंबिया के इमाम हैं, लेकिन हम कंपेयर नहीं करेंगे एक को दूसरे से अफजल इस तरीके से नाम ले ले करके, ये काम नहीं करेंगे, इससे हमको मना किया गया है। तो यहाँ से शुरुआत होती है तीसरे पारे की। उसके बाद जो है आप जानते हैं आयतुल कुर्सी, उसी में फिर आयतुल कुर्सी का जिक्र है। एक आयत है जिसे आयतुल कुर्सी कहा जाता है और ये कुरान की सबसे अजीम आयत है। आयतुल कुर्सी सबसे अजीम आयत है, इसको कोई पढ़ता है तो शैतान से हिफाजत का बेहतरीन जरिया है। छोटे छोटे बच्चों को भी ये आयतुल कुर्सी याद कराई जाती है। आप जितने लोग भी हैं सबको ये आयत याद है, याद यकीनन होगी, हमेशा जो है उसे पढ़ते रहने की वजह से कभी भी बच्चा थोड़ा सा डरता है, कुछ खौफ महसूस करता है तो फौरन आयतुल कुर्सी पढ़ लेता है। एक आयत है लेकिन उस आयत की बड़ी अजमत है, अल्लाह ताला की अजमत और अल्लाह ताला की जो जलालत शान है, जो उसकी अजमत है, उसका पूरा जिक्र उसी के अंदर मौजूद है। और शफाअत के ताल्लुक से जो लोगों के यहाँ गलत अकीदा था, जो ये समझते थे कि जो लोग भी पीर मुर्शिद या मुख्तलिफ लोगों के इत्तेबा करते रहते हैं, जिनका ये ख्याल रहता है कि हम चाहे जितने भी गुनाह कर लें लेकिन हमारे ये जो है पीर मुर्शिद जो है या जो भी जिसको उन्होंने जो है वली बना करके रखा है या ऊंचा मकाम दे करके रखा है, वो समझते हैं कि वो अल्लाह ताला के यहाँ उनको बख्शवा लेंगे, तो उन सारी चीज़ों की नफ़ी है उसमें कि मंज़ल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही। अल्लाह ताला के पास हिम्मत किसको होगी कि किसी के बारे में सिफारिश करेगा जब तक अल्लाह ताला की इजाज़त नहीं है। वहाँ तो सब कांपेंगे, सब डरेंगे। बड़े बड़े नबी जिनको बड़ा ऊंचा मकाम हासिल है वो भी वहाँ पर डरते रहेंगे, वहाँ हिम्मत किसको होगी। वो तो अल्लाह ताला की जब इजाज़त मिलेगी तब जा कर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे और वहाँ से सिफारिश का सिलसिला शुरू होगा। वो बड़ी लंबी बहस है सिफारिश के ताल्लुक से, कभी लंबा दर्स हुआ तो मैं आपके सामने वो पेश कर सकता हूँ, पूरी बहस जो है जिक्र कर सकता हूँ। उसके बाद लाइकराह फिद्दीन, कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने एक ज़ाब्ता जो है हमारे दीन का, आजकल इस मसले को लेकर के काफ़ी कुछ बहस हो रही है इसलिए ये बात आपके सामने पेश कर रहा हूँ, वरना आप में से हर कोई ये बात जानते हैं कि दीन में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं, यानी किसी को ज़बरदस्ती कभी भी ऐसा नहीं हो सकता और न पूरी इस्लामी तारीख में कभी ऐसा हुआ है कि किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती या गन पॉइंट पर किसी को इस्लाम कबूल करने के लिए
मजबूर किया गया हो, ऐसा पूरी इस्लामी तारीख में कभी नहीं हुआ। और यही अल्लाह ताला का हुक्म भी है कि दीन में दाखिल होने के लिए कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। जो भी आएगा अपनी मर्ज़ी से आएगा, उसको जो है अगर इत्मीनान है इस्लामी तालीमात पर तो वह इस्लाम में दाखिल होगा। कभी भी इस्लाम इस बात का कायल नहीं रहा है कि ज़बरदस्ती किसी के मुंह में इस्लाम का कलिमा ठूसना है, और जब तक वो नहीं पढ़ेगा तब तक उसके गर्दन से तलवार नहीं उठाई जाएगी या उसकी कनपटी से जो है पिस्तौल नहीं हटाया जाएगा। ऐसा कभी भी इस्लाम में नहीं रहा, यही ज़ाबता है लाइक रहा। लेकिन साथ में ये भी है कि जब एक मरतबा दीन में दाखिल हो गए, दाखिल होने से पहले यह है कि अच्छी तरह से सोच लो, अच्छी तरह से मालूमात कर लो, अच्छी तरह से जानकारी कर लो, और उसके बाद दीन में दाखिल हो। लेकिन दाखिल होने के बाद अगर कोई मुर्तद होता है यानी दीन छोड़ देता है तो इस्लाम का फिर हुक्म यही है कि उसकी सज़ा कत्ल है। और ये भी इस्लामी हुकूमत जब कायम हो तब। हम यहाँ रहते हैं तो जाहिर सी बात है कि ऐसे मुल्कों में जहाँ इस्लामी हुकूमत और इस्लामी अहकाम नाफिज नहीं है वहाँ ऐसा कोई हुक्म नहीं होता। ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि ऐसे लोगों की सज़ा कत्ल है और उस पर जो है वो सज़ा नाफिज करेंगे, क्योंकि ये शर पसंद लोग हैं। मैं ये बात जो कह रहा था क्यों कह रहा हूँ, ये आजकल पूरा एक जो है हमारे इस मुल्क में एक पूरा गिरोह बन गया है जिनको एक्स मुस्लिम कहा जाता है। अभी इंग्लिश का कुछ अजीब सा मसला है कि क्या लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, एक्स मुस्लिम। क्यों एक्स मुस्लिम जो है, कुरान कहता है मुर्तद, वही लफ्ज इस्तेमाल करो मुर्तद। मुस्लिम का लफ्ज जोड़ना ये गलत है उनके से। जब एक्स मुस्लिम कहेंगे तो क्या हो गया, वो मुस्लिम का लफ्ज जोड़ दिया। नहीं नहीं, ये मुस्लिम नहीं है, ये मुस्लिम के लफ्ज से ही लोगों को धोखा दिया जाता है। क्या होता है, नहीं ये पहले मुसलमान थे, इन्होंने देख लिया इस्लाम में क्या है, किस तरह की अहकाम हैं, पसंद नहीं आया छोड़ दिया इन्होंने, तो एक्स मुस्लिम। ये एक्स मुस्लिम नहीं, ये मुर्तद है। जब इन्होंने कबूल भी किया था तब भी इस्लाम की खूबियाँ देख करके नहीं, बल्कि शरपसंदी उनकी तबीयत के अंदर ही शर था, और इसी मकसद से कबूल किया था कि कबूल करेंगे शाम को फिर वापस हो जाएंगे और कहेंगे कि नहीं हमने तो देख लिया अंदर जाकर के ये दीन सही नहीं है। तो वो खामखा प्रोपेगंडा इस तरह का करेंगे, इस तरह की बातें होंगी जो सिर्फ शर है, फसाद है, पूरा समाज उसकी जद में आएगा। मुसलमान जो सुनेंगे उनका खून खौलेगा, आपस में फितना और फसाद पैदा होगा। इस्लाम कभी नहीं चाहता है कि किसी तरह का फितना हो, अमन व शांति वो चाहता है। तो हर वो चीज़ जो अमन व शांति में भंग डाल सकती है यानी समाज से अमन को, शांति को, सलामती को ख़त्म कर सकती है, तो उसकी सज़ा भी इस्लाम ने बहुत सख्त रखी है। तो ये एक चीज़ है, उसको मुर्तद कहा जाता है, एक्स मुस्लिम नहीं। वो हमने ईजाद कर लिया, वो मुस्लिम का लफ्ज़ साथ में नहीं जुड़ना चाहिए उनके लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी एक शख्स ने ऐसी शरारत की थी, बाद के दौर में भी ऐसी शरारतें हुई, मुनाफिकीन की तरफ से ऐसी, यहूदियों की तरफ से इस तरह की शरारतें की गई हैं, पहले भी हुई है। और जिन्होंने भी ये शरारत की है उनका मकसद शर व फसाद था और कुछ नहीं। उसके बाद ये जो तीसरा पारा है, और ये सूरह बकरा का ही हिस्सा है, शुरू में आधा तकरीबन पारा जो है सूरह बकरा ही का हिस्सा है, तो उस पर फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन्फाक फी सबीलिल्लाह के आदाब सिखाए। और बहुत लंबी बहस है इसकी, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने एक दो आयत में नहीं बल्कि बहुत जो है लंबा इसका बयान, इतना लंबा बयान अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का कुरान में दूसरी जगह पर नहीं है, यहीं पर है। अल्लाह के रास्ते में जो लोग खर्च करते हैं उसकी शुरुआत तो यहीं से होती है। जो आप खुतबे वगैरह में सुनते रहते हैं
कि अगर कोई एक दाना खर्च करता है तो एक दाना जैसे ज़मीन में डालते हैं तो एक दाने से बालियां आती हैं, 7 बालियां, और हर बाली में 100 दाने, तो एक दाने से 700 दाने। ये जो है कुरान के इसी पारे का ये हिस्सा ये भी है खर्च करने का बताया। लेकिन उसके बाद जो है खर्च करने के आदाब बयान किए, उसकी फजीलत तो है ही अपनी जगह पर, मैंने कभी खुतबे में भी आपके सामने जिक्र किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये कहते कि अगर आप पूरा खजूर भी नहीं, खजूर का भी एक टुकड़ा जो है, एक टुकड़ा अगर अल्लाह के रास्ते में दे दे तो इसके जरिए से भी आप जहन्नम की आग से बच सकते हैं और बचना चाहिए। तो इत्तकुन्नारा वलौ बिशिक्क़ि तमरा, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान है। और उसी के लिहाज से वह उसका जिक्र जब शुरू होता है तो अल्लाह ताला ने उसके आदाब जिक्र किए हैं, 4 उसके अहम जो है आदाब। सबसे पहली बात जो कि आखिर में जिक्र की गई है इसमें, लेकिन मैं शुरुआत वहाँ से करता हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला तय्यीब है और वह तय्यीब को ही कबूल करता है। अल्लाह ताला पाक है, पाक माल को ही कबूल करता है। तो जो माल खर्च करना है अल्लाह के रास्ते में वो हलाल कमाई का, तो उसके आधार में से ये पहली चीज अल्लाह ताला ने जो जिक्र की, ये पहली चीज मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूं कि वो माल मैंने कहा कि चाहे थोड़ा ही क्यों ना हो लेकिन अगर हलाल कमाई से है, जायज कमाई से, अब अल्लाह ताला जायज को ही कबूल करता है, हराम से कमाया हुआ चाहे जितना भी कोई खर्च कर दे तो वो अल्लाह ताला के यहाँ कबूल नहीं होता। तो ये एक पहली चीज। दूसरी क्या है उसमें कि ये कहा कि रियाकारी नहीं होनी चाहिए, रियाकारी नहीं, दिखावा नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह। यहाँ एक बड़ा मसला है जो आज के दौर में बहुत कसरत से ये चीज़ हो गई है, इसलिए मैं इसके बारे में बयान करना चाहता हूँ आपके सामने। अब आगे जो है और भी जैसे जैसे ये वक्त गुजरता जाएगा और रमज़ान का महीना जब ख़त्म के करीब आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग खर्च करते हैं, सदक़े फितर का भी मसला आता है। अभी लोगों का मसला उतना नहीं है, लोग तो अल्लाह के नेक बंदे वो खर्च करते हैं, वो देते हैं, बेहिसाब देते हैं। लेकिन जो तंजीमें हैं, जो सेंटर्स हैं, जो जमातें हैं, जो अपना बैनर लगा करके लोगों को तकसीम करते हैं, उनकी तरफ से कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे लोगों को बड़ी तकलीफ होती है। पिछले साल की बात है कि बाज़ जो है ख़वातीन ने ख़ुद जो है मेरे सामने उसका जिक्र किया, बड़ी तकलीफ होती। जबकि ये 4 आदाब में से ये तो रियाकारी, और 2 और बयान कर दूँ तो आपको वो बात पेश करता हूँ कि क्यों तकलीफ होती है उनको। एक तीसरा जो उसका अदब ये है कि जब सदका करते हैं, किसी को देते हैं, किसी पर खर्च करते हैं तो कभी एहसान ना चलाए। वो है कुरान के अंदर ही कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातकुम बिलमन्नि वलअज़ा। मन किसे कहते हैं? एहसान। अज़ा जो है, तो इस चौथी चीज़ क्या है कि तकलीफ नहीं पहुंचाना है उनको जिनको दे रहे हैं। तकलीफ पहुंचा के, तकलीफ कैसे होती है? ज़बान से उनको कुछ कह दिया, दिया तो लेकिन ज़बान से कुछ कह दिया जिससे उनको बड़ी तकलीफ। एक आदमी जो बहुत मजबूर है, मिस्कीन है, गरीब है, जिसकी वजह से वो ये कबूल कर रहा है, तो सोचिए उसको तकलीफ पहुंचा करके दे तो अल्लाह ताला ने कहा कि वो सदका बातिल हो जाता है, फिर उस सदक़े का कोई सवाब नहीं रहता। तो मैं बता रहा था आपको अभी कि वो जो है बस खवातीन वो सदक़े फितर की बात हो भी लेने के लिए वो गई थी किसी सेंटर की तरफ से कि हाँ वहाँ पे तकसीम कर रहे हैं, वो इंतज़ार, वो साहब जो ज़िम्मेदार हैं वो आएंगे तो वो देंगे, फ़ोटो लेंगे और देंगे, क्योंकि इन लोगों का फ़ोटो लेने का बड़ा मसला रहता है।
वो इंतज़ार करते करते रात का बहुत बड़ा हिस्सा गुजर गया। वो औरतें घर के, उनके इतने सारे काम, सारी चीज़ें, वो बहुत तकलीफ उन्होंने महसूस, अल्लाह के रास्ते में दे रहे हैं। कहीं और का एक मसला था, मेरे पास वो आया कि जो है वो हर एक का आधार कार्ड नंबर, हर एक का मोबाइल नंबर सदका दे रहे हैं। कौन सा जो है उनके नाम से क्या कर रहे हैं ऐसा कि जो है पूरी उनकी डिटेल, इसकी ज़रूरत क्या, इसकी क्या ज़रूरत है कि जो उनकी पूरी डिटेल उनका फोटो लिया जाए। कौन पसंद करता है कि जो है पूरी दुनिया देखे कि हाँ ये आदमी सदका ले रहा है, खैरात, कोई पसंद करेगा इसे? उनको बहुत तकलीफ होती है। अगर उनकी मजबूरी ना हो तो मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि कभी भी वहाँ जा कर के वो नहीं देगी। तो इसके ज़रिए से क्या होता है, ये सदका पाती हो जाता है, रियाकारी भी है, तकलीफ पहुँचाना भी है, और इसके ज़रिए से एहसान जतलाना भी है। ये सारी चीज़ें उसके अंदर हो जाती हैं। इनसे जो है रुकने के लिए कहा अल्लाह तबारक व तआला ने, और उसकी मिसालें भी दी हैं। मैं एक एक आयत पेश करके वो मिसाल भी आपके सामने नहीं पेश कर सकता, क्योंकि अभी आगे जो इसी पारे के अंदर बातें हैं, मैं चाहता हूँ कि दो तीन बातें और भी आपके सामने पेश करूँ। तो सदका और खैरात के ताल्लुक से कुछ आदाब हैं, उसको बयान किया अल्लाह तबारक व तआला ने, फिर आगे जो है जा कर के ज़िक्र किया, फिर आगे सूद के बारे में, रेबा के बारे में भी जिक्र किया, रेबा के ताल्लुक से, चूँकि सदक़े के साथ रेबा भी, सदक़ा एक अलग चीज़ है और रेबा एक अलग मामला होता है, बे वशरा एक अलग चीज़ है, सूद पर लेन देन करना वो एक अलग मामला होता है, उसकी हुर्मत का बयान है। फिर आगे चल करके कर्ज के ताल्लुक से कुछ अहकाम है, लेन देन के ताल्लुक से कुछ अहकाम है, और वो आयत दैन कहलाती है, बड़ी लंबी आयत है, वो इसी सूरह के आखिर में, सूरह बकरा के, और साथ ही साथ जो है इस पारे के अंदर ये जो है आयत आयत मुदायना है। उसका ये है कि अल्लाह ताला ने कहा है कि जब तुम में से कोई शख्स किसी के साथ कर्ज का मुआमला करता है तो क्या करना चाहिए, उसे लिख लेना चाहिए। लिखने की बड़ी ताकीद की गई है। मैं थोड़ी उसकी वजाहत करना चाह रहा हूँ कि ये कभी लोग नहीं करते हैं, ये तो बाद में बहुत परेशानी होती है, सामने वाला इनकार कर देता है या उसकी मौत हो गई घर में और कोई नहीं जानता तो उसकी वापसी कैसे होगी, बहुत से मसाइल हैं जो उससे जुड़े हुए हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने उस ज़माने में जहाँ लिखने वाले बहुत कम मिलते थे, हर कोई लिखना नहीं जानता था, यहाँ तक कि लिखने वाले की मजदूरी भी देना हो तो उसकी उजरत भी दे करके, लेकिन लिखने के लिए ताकीद की अल्लाह तबारक व तआला ने। किसी को 10, 20, 100, 200, 1000, 2000 भी आज के ज़माने में लिया दिया, कोई बड़ा मसला नहीं, क्योंकि अगर ये ऐसा रह भी गया, कुछ हो गया, तो उतनी बड़ी बात नहीं होती। लेकिन जब ये कर्ज बड़ी रकम हो, जहाँ परेशानी हो सकती है, आगे चल के मसाइल हो सकते हैं, तो क्या कर लेना चाहिए, उसको बाकायदा लिख लेना चाहिए। ये ताकीद है कुरान। हो सके तो उसके लिए विटनेस जो होता है ना, दो आदमी को विटनेस भी रख ले, ये ताकीद है। ऐसा कर लेंगे तो इसके तीन बड़े फायदे, एक तो ये है कि आगे चल करके इनकार का मसला नहीं होता, लड़ाई झगड़े का मसला नहीं होता, वो अपनी जगह पर। दूसरा ये कि इंसान की ज़िंदगी का कोई एतबार नहीं, कोई जो है भरोसा। ये मौत के बारे में क्या कहा जाता है, एक जुमला आपके सामने बोलता हूँ, कहते हैं कि मौत दुनिया के अंदर अटल हकीकत है, हर कोई जानता है, मौत पर सबको यकीन है, लेकिन इसी तरह से मौत सबसे ज़्यादा बेयकीनी चीज़ है। वो क्या है कि कब आएगी, कहाँ आएगी, कैसे आ जाएगी, ये किसी को पता नहीं, कोई नहीं जानता। कर्ज का मामला किसी के साथ किया, उठा करके दे दिया, या किसी से कर्जा ले लिया, लेने वाला सिर्फ जानता है, उसके घर वाले नहीं जानते। अचानक मौत हो गई तो कौन वापस करे? अगर देने वाला घर वाले के पास जाएगा, कहेगा कि तो कहेगा भाई हमें तो नहीं पता। तो अब ये कर्ज बहुत बड़ा मसला है ना, क़यामत के दिन उसका मसला,
और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ऐसे लोगों की जनाजे की नमाज़ नहीं पढ़ाते थे जिनके ऊपर कर्जा होता था, आप जनाजे की नमाज़ नहीं पढ़ाते तो बड़ा मसला है। अब उसको क्या है, लिखा हुआ रहेगा घर में वो चीज़ है, वो पता रहेगा तो पता है, दो गवाह भी हैं तो पता है, वो लोग कहेंगे कि हाँ भाई हमारे सामने ये पूरी डील हुई थी और ये ऐसा हुआ है। तो इस तरीके से वो हक जो है हकदार को मिल जाता है, वो ज़ाय नहीं होता। एक तीसरी अहम चीज़ इसके अंदर ये है कि जो तरीका तकसीम किया जाता है मरने वाले के बाद, मरने वाले का जो छोड़ा हुआ माल होता है तो वो तरीका बग़ैर कर्ज़े की वापसी के तकसीम नहीं किया जाता। अब ये लिखा हुआ रहेगा तो पता रहेगा कि इनके ऊपर इतना कर्ज़ा था, पहले वो कर्ज़ा निकाल दिया जाए। अब वो सामने वाला भी डरता है, घर वाले डरते हैं कि चूंकि ये लिखा हुआ है, इनके पास प्रूफ है। आज लोग हर चीज़ के लिए प्रूफ मांगते हैं, प्रूफ है, ये कोर्ट भी जा सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, मस्जिद में जा सकते हैं, जिम्मेदारों के पास जा सकते हैं, जो है सोसाइटी में जो बड़े लोग हैं उनके पास जा सकते हैं, मामला जो है हमारा हमारी इज्जत का मसला हो सकता है। तो ऐसे मौके पर लोग एहतियात करते हैं, हाँ हाँ भाई आपका ये कर्ज़ा है जो है पहले ये वापस कर देते हैं। तो ये चीज़ें बयान की। उसके बाद ख़रीदो फरोख्त के अंदर भी ये चीज़ रखी गई है कि जब कोई चीज़ खरीदते हैं बेचते हैं तो उसको भी लिख लें, उसमें बाकायदा गवाह रख लें, यानी विटनेस जो है उसके लिए भी रखें और उसकी भी ताकीद की गई। लेकिन ये छोटी मोटी चीज़ें जो ख़रीदते हैं इसमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसी चीज़ें जैसे आजकल ये प्रॉपर्टी है तो आप खुद भी जानते हैं कि इन चीज़ों की ख़रीदारी हुए बाकायदा जो है तस्जील यानी उसकी जो रजिस्ट्री का काम होता है हुकूमत में, गवाह होते हैं सारी चीज़ें। तो ये सब चीज़ें कुरान ने बहुत पहले पेश की और ये सब चीज़ें इसी पारे के अंदर मेरे भाइयों मौजूद हैं। अल्लाह ताला ने उसको जिक्र किया है। एक ही ज़मीन को लोग कितनी कितनी मरतबा बेच देते हैं, जब पूरे तरीके से इसका ये नज़्म हो जो अल्लाह ताला ने जिक्र किया है तो कितनी चीज़ों से हिफाजत हो सकती है, उसका कितना जो है फ़ायदा हो सकता है। उसके बाद फिर इसी जो है सूरह के आखिर में वो दो आयतें आप जानते हैं, सूरह बकरा के आखिर की दो आयतें, जो भी कोई उसे पढ़ता है रात के में भी पढ़ करके सोने की बात कही गई है कि जो पढ़ ले तो रात के लिए काफ़ी होती है। वो आयतें भी जो अक्सर लोगों को याद होती है, मैं सोच रहा था कुछ बातें आपके सामने जिक्र करूँगा लेकिन अब उसका वक्त नहीं रहा है। यहाँ सूरह बकरा ख़त्म होने के बाद सूरह आले इमरान की शुरुआत होती है। सूरह आले इमरान में शुरू में अल्लाह तबारक व तआला ने जो है कुरान, चूँकि ये भी हुरूफ़े मुक़त्तआत से शुरू होती है तो शुरू में कुरान का जिक्र है, उसके बाद ये आले इमरान है और आले इमरान होने के लिहाज से इसमें इमरान के घर वाले उसका जिक्र, आले इमरान का मतलब यही होता है। और ये इमरान तारीख़ में दो मशहूर जो है नबी जो मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम उनके वाले जो थे उनका भी जो है इमरान नाम था, और एक और इमरान जिनका ये जिक्र है इस सूरह के अंदर वो इमरान है जो कि मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद थे, तो उन्हीं का असल में जिक्र है, उनके घर वाले यानी मरियम अलैहिस्सलाम का, फिर उनके बेटे ईसा अलैहिस्सलाम का जो जिक्र है उसी के लिहाज से इसको आले इमरान कहा जाता है। तो बड़ी तफसील से अल्लाह तबारक व तआला ने मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का पहले जिक्र किया है कि जब उनकी पैदाइश से पहले किस तरह से उनकी माँ ने उनको वक्फ कर दिया था, पैदा होने से पहले ही ये कह दिया था अल्लाह ताला से, वादा कर लिया था कि जो भी बच्चा पैदा होगा उसको तेरे घर की खिदमत के लिए मैं वक्फ कर दूँगी। लेकिन बच्ची पैदा हुई, उनकी जो है उम्मीद थी बच्चे के तालों से, लेकिन वही बच्ची आगे चल करके उन्हीं को हम मरियम कहते हैं। और फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी तसल्ली के लिए वहाँ अहकाम नाजिल फरमाए और सारी चीज़ें हुई। बाद में इनका बड़ा ऊंचा मकाम जानते हैं कि यही मरियम है जिनके पेट से ईसा अलैहिस्सलाम पैदा किए गए,
कलीमे कुल के ज़रिए से, यानी बगैर जो है बाप के, जब बगैर बाप के पैदा हुए हैं तो कहा जाता है कि कलीमे कुल यानी अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि हो जा तो वो चीज़ हो जाती है, तो उसी हुक्म से इस तरह से ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। और फिर ईसा अलैहिस्सलाम का भी थोड़ा तस्किर आता है, उसी ज़िम्न में ज़करिया अलैहिस्सलाम का भी जिक्र आता है कि ज़करिया अलैहिस्सलाम जो कि किफालत कर रहे थे मरियम अलैहिस्सलाम की, जब उन्होंने देखा कि बेमौसम के फल इनके पास आते हैं और अल्लाह ताला की कुदरत के वो नमूने देखे जो मरियम अलैहिस्सलाम से ताल्लुक़ रखते हैं, और साथ ही साथ उनके पास जो उनकी पैदाइश के वक्त में यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त में जो चीज़ें जो करामात कह लीजिए वहाँ जाहिर हो रही थी, तो वो सब देख करके उनके दिल में भी ख्वाहिश पैदा, उनके यहाँ बच्चा नहीं था, उनकी बीवी बांझ भी थी यानी बच्चा नहीं पैदा, जब पैदा करने की जो है उसके पास सलाहियत नहीं थी, तो ये एक ख्वाहिश हुई कि अल्लाह ताला से दुआ करे कि वो तो बंजर ज़मीन में भी पौधा उगा सकता है, वो तो हर चीज़ पर कादिर है। वहाँ ज़करिया अलैहिस्सलाम भी दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला उनकी दुआ कबूल करके उनको बेटा नसीब फरमाते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से जो है उनको बेटा जिनका नाम यहिया है वो चीज़ होती है। तो ये सारी तफसीलात जो है इस पारे के अंदर जिक्र की गई है, मैंने थोड़ा खुलासा बयान किया। एक दो मिनट जो एक बात और पेश कर दो, जब दो गवाहों की बात जहाँ पे आई थी आयते मुदायना में, तो औरतें जो सुन रही हैं ख़ास तरीके से उनके लिए ये बात जो है, आज के दौर में इसका भी बड़ा शोर रहता है कि वहाँ ये है कि एक दो मर्द की गवाही या एक मर्द और दो औरतों की गवाही, दो औरतों की गवाही यानी एक मर्द की गवाही के बदले में दो औरतों की गवाही को रखा गया है। तो यहाँ एक बड़ा शोर होता है कि भाई औरतों के साथ इस्लाम ने जो उनको जो है मर्दों के आधा रखा है, यानी ये जो है समझते हैं कि औरतों के पास वो अक्ल नहीं है, वो नाकिसुल अक्ल हैं, उस मसले को लेकर के काफ़ी जो है इसको उठाया जाता है। और आज के इस दौर में इसलिए भी कि जो रिज़ल्ट आता है चाहे जो है किसी भी बोर्ड का हो, तो उसमें आम तरीके से लड़कियां लड़कों से आगे होती हैं। पढ़ाई के मामले में देखा जाए तो लड़कियां लड़कों के मुकाबले में बहुत आगे हैं, बहुत आगे निकली हैं। तो उन सब चीज़ों को सामने रख करके एक सवाल करते हैं ये कि जो है फिर ये कैसे जो है इस्लाम में है, ये जो है आधी अक्ल निस्फ अक्ल ये सब चीज़ें क्यों, फिर दो औरतों की गवाही एक मर्द के मुकाबले में क्यों रखी गई, ये सवाल हैं जो आते रहते हैं। तो एक जो है इसका जवाब बस दो मिनट में आपके सामने दे करके आज की ये बात ख़त्म करूँगा। याद रखिए कि जो कुरान के अंदर जो आयत है उसमें कहीं भी ऐसा बयान नहीं है कि औरतों की समझने की या याद करने की सलाहियत कम है, ये कहीं बयान नहीं है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। वो अक्ल की बात कही गई है। अक्ल का मतलब अरबी ज़बान में याद करने की सलाहियत नहीं होती, याद करने की सलाहियत को अरबी ज़बान में कुव्वतुल हिफ्ज़ कहते हैं, हिफ्ज़ यानी याद करने की सलाहियत, समझने की सलाहियत के लिए कुव्वतुल फहम कहते हैं, ज़ाकिरा कहते हैं किसी जो है जब जो मेमोरी में जो चीज़ें जो है बैठा ली जाती है दिमाग के अंदर उसके लिए ज़ाकिरा कहते हैं, अक्ल का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल होता। और इनके लिए जो कहा गया अक्ल का, अक्ल के माने असल अरबी ज़बान में होते हैं किसी चीज़ को पकड़ लेना, ज़ब्त कंट्रोल, जैसे आज की ज़बान में आप कहते हैं कंट्रोल इंग्लिश में, वो कंट्रोल जो होता है वो असल में अक्ल का माना होता है। और वहां जो आयत है उसमें ये है कि दो औरतों की गवाही क्यों कही कि अंतदिल एहदाहुमा फतुदक्किर एहदाहुमा अल-उखरा, कि अगर इन दो में से कोई एक औरत फिसल जाए तो दूसरी उसे वो भूल जाएगी, बात नहीं है भूलने का लफ्ज नहीं है, यानी जो अरबी का लफ्ज है तदिल है वो तनसा नहीं, तनसा के माने भूलने के होते हैं, यानी ये नहीं कहा गया कि एक भूल जाए तो दूसरी याद दिला दे, ये नहीं कहा, बल्कि क्या कहा तदिल्ला के माने होता है रास्ते से भटक जाए। वो क्या है असल मसला क्या है कि औरतों के अंदर जो है
वो इमोशंस जिसे कहते हैं ना, इमोशंस पर उनका कंट्रोल ज़्यादा नहीं होता है, जज्बात पर कंट्रोल कम होता है। तो अक्ल के असल माने कंट्रोल करने के होते हैं। तो दिल से जज्बात इमोशन जो है, अगर कोई औरत कोई मर्द आकर के किसी औरत के सामने थोड़ा सा रो दे तो उसका दिल फौरन पिघल जाता है। गवाही देना है, अरे नहीं नहीं ऐसी गवाही दोगी तो मेरा शौहर मारा जाएगा, उसकी वजह से उसके ऊपर ये सज़ा हो जाएगी, नहीं नहीं आप गवाही मत दो, उसका दिल पसीज जाएगा, वो नहीं गवाही। तो दूसरी उसकी जो रहेगी, नहीं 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 ये गलत है जो हमने देखा है, वो हमको कहना, उनको जो है अपने इमोशन पर उतना कंट्रोल नहीं होता जो कंट्रोल एक मर्द को होता है। एक औरत क्या होती है, किसी को भी आंख में आंसू देगा तो उसकी आंख में भी आंसू आ जाएंगे, उसको कंट्रोल नहीं, रोते हुए किसी को देगा वो भी रोना शुरू कर देगी, तो उसको उतना कंट्रोल नहीं होता है जितना मर्दों को होता है। असल में वो उसका बयान है, इसीलिए उस पर खामखा के जो एतराज़ात किए जाते हैं उसकी कोई हैसियत नहीं है। आज का दर्स इसी पर ख़त्म करते हैं। सुभानकल्लाहुम्मा बिहमदिका अश्हदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।